हेलो एवरीवन। कुछ दिन पहले मैं अपनी फैमिली के साथ एक ट्रिप पे गया था। तो गाड़ी अप्रॉक्सीमेटली 250 किलोमीटर चली है। रास्ता बहुत ही कच्चा था, बहुत ही पैची था। इसलिए आज जब मैं गाड़ी चला रहा था तो गाड़ी के दरवाजों से काफी अजीब सी आवाज आ रही थी, एक रैटलिंग सी साउंड आ रही थी। अब हम जब गाड़ी चलाते हैं और ऐसी कोई गाड़ी के किसी भी पार्ट से कोई आवाज़ आए तो बड़ा अनोइंग लगता है। मतलब मेरे को तो ऐसा लगता है कि मैं अभी के अभी ठीक करा दूं यार। जैसे कोई बम्प आ रहा था रास्ते में तो विंडो से भी एक मतलब चू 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 जैसी आवाज़ आ रही थी, तो वो भी बहुत डिस्टर्ब कर रहा था वो आवाज़ जो विंडो से आ रही थी। तो फिर मैं आज उसको ले जा रहा हूँ टाटा सर्विस सेंटर में। तो अभी फ़िलहाल तो कोटद्वार में एक ही टाटा सर्विस सेंटर है, MM मोटर्स करके। तो देखते हैं अब कितना ठीक होता है। क्या चीज़ हो रही है इसमें दिक्कत? अभी आपको बताता हूँ आपको। कार में ऐसा कोई मेजर इशू नहीं था, बस जैसा आपने देखा कार के दरवाजे को पूरा खोला और उसके जो नट और बोल्ट थे उनको टाइट किया। बस मेरे को लग रहा था क्या पता बैक सीट की दोनों विंडोज से आवाज़ें आ रही हैं, वो शायद कुछ मशीन में कुछ प्रॉब्लम हो में भी। बट मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिर्फ बोल्ट थे वो उसने टाइट किए और एकदम परफेक्ट हो गई गाड़ी। तो मैंने उनसे यही पूछा कि क्या रीज़न है कि ये अभी 6 से 7 महीने हुए गाड़ी लिए हुए और आपके ये नट ढीले हो गए इतनी जल्दी। तो उनका रीज़न ये था कि ये जो गाड़ी बनती है ये रोबोट बनाते हैं, तो रोबोट ये जो जो सारे नट एंड बोल्ट होते हैं ये वही टाइट करते हैं। उनका एक पर्टिकुलर टाइम होता है, उस टाइम तक घूमते हैं, उसके बाद वो घूमना बंद कर देते हैं, फिर दूसरी गाड़ी आ जाती है। तो वो उतने सेकंड के लिए घूमते हैं, अब वो टाइट हुआ नहीं हुआ इसलिए शायद ये प्रॉब्लम हो गई थी। बट अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्ट है गाड़ी, कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तो अगर बाद में कोई प्रॉब्लम आती है उसकी भी एक वीडियो बनाऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। और मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने बताया है 7.5 लाख की टिगोर लें या 11.5 लाख की वरना लें। तो ऊपर एक आई बटन होगा, उसको दबाएं, वहाँ पे एक वीडियो मिल जाएगी। हाँ।